अस्सलामुअलैकुम। तो इतने दिनों बाद मैं ये कर रही हूँ मज़ेदार सा नाश्ता, पराठा और साग। आप लोग बताएं कि आप लोगों ने आज नाश्ते में क्या खाया? खैर दोपहर के खाने में जो मैंने किया या खाया वो मैंने शूट नहीं किया। अब बारी थी रात के खाने की, तो यहाँ मैं कर रही थी रात के खाने की तैयारी। रात के खाने में मैं पका रही हूँ आलू के चंदे और आज कसम से इतना सुकून मिला है इतने दिनों बाद किचन में काम करने से। मैंने राफ़े को चाय बना के दी थी, तो मैंने सोचा चलो मैं भी चाय पी लेती हूँ और यहाँ साथ-साथ मैं अपने काम भी खत्म कर लेती हूँ। तो या रोटियाँ पकाने लगी तो रोटियों के बीच में आ गया यूसुफ और यूसुफ आ जाता है तो 1 घंटे का काम 4 घंटों में होता है। तो इसलिए फिर मैंने यूसुफ को बाहर भिजवाया और मैंने कहा मैं जल्दी-जल्दी रोटियाँ पका लेती हूँ और फिर मैंने सोचा मैं आप लोगों को भी दिखाऊँ कि मैं रोटियाँ कैसे पकाती हूँ। और फाइनली अब हो गए मेरे सारे काम खत्म। बच्चे हैं नीचे सरताज जी के पास, तो मैंने सोचा चलो मैं नूडल्स खा लेती हूँ। नूडल्स के बाद मैंने ये खाया मज़ेदार सा रोल पराठा। उम्मीद है आप लोगों को मेरा ब्लॉग पसंद आया, तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय बाय।